हाँ जी, मुबारक हो, खांसी जुकाम हुआ है। खैर, आप परेशान मत होइए, ये तो एक गिफ्ट है जो मॉनसून के साथ फ्री में मिलता ही मिलता है। पर अपने पास इसका भी इलाज है, टी फ्लोर की टर्मरिक सिट्रस स्पाइस हर्बल टी टिसान। नाम जितना बड़ा है, काम भी उतना ही बड़ा करती है। ये दादी माँ की हल्दी वाली चाय की तरह स्ट्रॉन्ग भी है, फ़ायदेमंद भी, और इसे बनाना भी बहुत आसान है। 2 कप टिसान बनाने के लिए सबसे पहले आप 2.5 कप पानी को बॉईल कीजिए। जब तक पानी बॉईल होता है, आप एक टी केटल में 2 टेबलस्पून टिसान डालिए। उसके बाद बॉइल्ड वाटर को उस टी केटल में डालकर 2 से 3 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। देखते ही देखते आपका टर्मरिक टिसान आपके सामने हाजिर होगा। चलिए, दुआ करते हैं कि आपका खांसी जुकाम जितनी तेज़ी से आया था उतनी ही तेज़ी से वापस चला जाए। टी फ्लोर को अपना समय देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।